लो जी कांगोट फार्म पटियाला। हाँ रिंगला, क्या हाल है? ठीक है जी। कैसे चल रहे हैं जानवर तेरे? बढ़िया जी। क्या क्या काम कर लिया अभी तक? जी चारा भी डल गया, पानी भी डल गया, दूध भी निकल गया। अच्छा, हाँ जी। चार चूल्हा डाल के फ्री हो गया? हाँ जी फ्री हो गया, बस सिर्फ सफाई करनी है। तो ये क्या करा रखा है? ये जी एक्सरसाइज करा रहे हैं, ये मोटा एक्सरसाइज? ज्यादा हो रहा है बकरा, अच्छा। इसीलिए एक्सरसाइज कराना जरूरी है। हाँ जी। बकरी थक जाएगी, दूसरी बकरी चेंज कर देंगे। हाँ। नाले इसका एक्सरसाइज हो जाएगा। 2 लीटर दूध पीता है। अच्छा, हाँ जी। 2 लीटर दूध पीता है इसलिए बकरी छोड़ दी कि पाँच दारू होगा बस। हाँ जी। हाँ जी।